गोरखपुर चिड़ियाघर के लोकप्रिय शेर पटौदी का गुरुवार को इलाज के दौरान निधन हो गया। 14 से 15 वर्षीय पटौदी को गंभीर रूप से बीमार पाए जाने के बाद बेहतर उपचार के लिए कानपुर चिड़ियाघर रेफर किया गया था। जांच में उसके लीवर और ब्रैंकियास में गंभीर संक्रमण की पुष्टि हुई। विशेषज्ञ डॉक्टरों की निगरानी में उसका इलाज जारी था, लेकिन उसकी हालत में सुधार नहीं हुआ। चिड़ियाघर के निदेशक श्रद्धा यादव ने बताया है कि शेर की मौत के बाद चिड़ियाघर परिसर में व्यापक सैनिटाइजेशन कराया जा चुका है। इस बीच गोरखपुर चिड़ियाघर में बर्ड फ्लू की आशंका को देखते हुए पूरे उत्तर प्रदेश के सभी चिड़ियाघरों को 19 मई तक बंद कर दिया गया है। 11 मई की सुबह शहीद अशफाक उल्लाह खां प्राणी उद्यान गोरखपुर से एक बीमार शेर पटौदी को कानपुर प्राणी उद्यान में इलाज के लिए लाया गया था। आज सुबह उस शेर की मृत्यु हो गई है। कल भी पूरा दिन उस शेर का इलाज किया गया। उसके द्वारा फूड इनटेक बहुत ही कम था और हालांकि कल उसके द्वारा पानी वगैरह पिया गया था। आज RVRI की भी रिपोर्ट आई है उसकी सैंपल जांच की, जिसमें उसे H5 पॉजिटिव पाया गया है। एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस की पुष्टि हुई है और उसके सैंपल को फर्दर जो जांच है वो भोपाल से हाई सिक्योरिटी लैब से अभी आनी बची हुई है। और पटौदी की बॉडी को पूरे स्टैंडर्ड ऑफ प्रोसीजर के साथ एवियन इन्फ्लुएंजा के जो भी प्रोटोकॉल्स होते हैं उसको फॉलो करते हुए डिस्पोज ऑफ किया गया है। बॉडी को इंसिनरेट किया गया है। हमारी डॉक्टर्स की टीम और जो भी हेड कीपर्स या लोग लगे हुए थे पटौदी के इलाज को लेकर के, उसको उन लोगों को हमने आइसोलेट किया है। उनके प्रॉपर मेडिकेशन की व्यवस्था की गई है। सभी को टेमी फ्लू एज अ प्रिकॉशनरी मेजर दिया गया है और ब्लड टेस्टिंग में भेजा जा रहा है। इसके अलावा जहाँ पर हॉस्पिटल एरिया में जहाँ पर बॉडी थी उस जगह को हम पूरी तरीके से सैनिटाइज कर चुके हैं।